545, पेज 545। विभीषण के वाक्य करारे उत्साह साहस वर्धन हारे, लक्ष्मण ने सुनकर सर छोड़े, शत्रु के दल व्यूह भी तोड़े। लक्ष्मण सेना की तलवारें काट रही थी शत्रु कतारें, असुर भी लड़ते थे तथा ही हस्ती मत लड़े भी यथा ही। समर भयंकर था वह ऐसा, भूचल भारा हो वे जैसा, जब उस पर जल नयन टिकाता रोमांच तभी हो आता। पवन पुत्र ने उसे पुकारा, मेघनाद आदल ने सारा, किए कर्म के फल कटु खा ले, बने बिगड़ी तो वह बना ले। द्वंद समर करो बढ़ आगे, मुझसे बचे न आज अभागे। पवन पुत ने यो उकसाया, कोप भरा वह बाहर आया, कर न सका वह सर्व तैयारी, रच न सका था माया सारी। यथा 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 तथा कर कर्म अधूरे, उसने धनुष बाण भर पूरे, चचा लखन उसने पहचाने, भेद गए कुल सब तब जाने। पितृ बंधु को लख कर दोषी, बोला बहुत वचन कटुरोषी, पतित पुरुष ओ अदम हत्यारे, आज देखना हाथ हमारे। तुझ समेत सबको हन दूंगा, बंधु द्रोह का बदला लूंगा, असुर वंश का सुत कहलाते, लाज शर्म तुझे नहीं आते। बड़े बंधु के सुत का द्वेषी, आज बना तू अन्न गवेशी, धर्म विदूषक शुभ मतिहीने, सत्य संबंध स्नेह विहीने, जाति गोत्र ना तेरे नाते, तुझे मित्रता मूल न भाते, प्रामाणिकपन तुझे न भाता, धर्म लेश ना तुझ में दिखाता, अपने तज जो पर अपनाए, तूने वंशज भाव भुलाए। जा मिला तू पर जनों से ही, निंदनीय है सुजनों से ही, दुर्बुद्धे मुझे शोक है तेरा, तुझे स्वार्थ कुमति ने घेरा। सोचो कहाँ सगों सहवासी, परवश सहना कहाँ उदासी, कहाँ सगों से मिलकर खाना, पर का कहाँ दास कहलाना। अपनों का बन रहना भाई, नीचाश्रय पर का दुखदाई, पर हो बड़ा गुणी वर ज्ञानी, अपनों में हो गुण की हानि, तो भी अपना है सुखकारी, पर है मान प्रतिष्ठा हारी। पर का किंकर कूकर होना, लाज मान सब कुछ है खोना, अपना अपना रहे सदा ही, पर अपना नहीं होता कदा ही। अपनों में गति अपनी माने, दूध दूध हो पानी पानी, अपने तज जो पर को सेवे, भेद सर्व अपनों के देवे। अपनों का हो नाश जभी ही, पर से मरता वही तभी ही, जो अपनों का नाश कराते उन पर अन्य
लक्ष्मण को तब लक्ष्य बनाया, बींधी उसकी सब ही काया। लक्ष्मण ने भी सर बरसाते, बांध दिए बाणों के तांते। मेघनाद का रक्त बहाया, उसको छलनी यथा बनाया। उसके अश्व ने रथ तोड़ा, उसका माइक भांडा फोड़ा। इंद्र अस्त्र तब परम चलाया, लक्ष्मण ने वर लक्ष्य जमाया। मेघनाद सिर पर वह ऐसे बड़ा पेड़ पर बिजली जैसे। कुंडल मुकुट सहित सिर त्यों ही गिरा के सुकुसुम हो क्यों ही। राघव दल में जय जयकारे गूंजे सब ऊंचे भारे। रघुपति पै मिल मुखिया आए, लक्ष्मण को आगे कर लाए। कहा विभीषण ने रघुराय, जय की हो वे बहुत बधाई। लक्ष्मण ने हरि मार गिराया, मेघनाद को अभी मिटाया। समाचार सुन सुन सुहर्षकारी, रघुपति ने हो हर्ष तुम्हारी। साधु वाद दिए उसे सोही, पपे विजेता जन को जोही। अनुज लज्जावश तो सकुचाया, राघव ने बड़ कंठ लगाया। लहू से लथपथ को हर्षाते, बोले राघव की रति गाते। कठिन कर्म किया प्रिय तूने, असुर किए जो सार विहीन। मैंने रावण हत अब जाना, विजय लाभ पूरण ही माना। फिर सुषैण को बोले आओ, इसको अभी निशल्य बनाओ। उसने तब औषध सुंघाई, उसकी पीड़ा सर्व मिटाई। भाव रहित किया दे सारा, उसका रंग बहुत संवारा। असुर गए सब भाग कर पुर में करते शोक। असुरपति समाचार सुन हुआ रहित आलोक। उसके दोनों नयन से अश्व बन एक तार। टप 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 के टूट कर लगातार एक सार। मूर्छा खा कर गिर गया पुत्र शोक के बीच। किया गया सचेत तभी मुख पर जल को सी। संचार भीतर भीतर ही उसे रही अधिक थी मार। पुनः स्वस्थ सचेत हो कोपाकुल बन लाल। वैर बुद्धि से वह बना वानर दल का काल। बोला सचिवों को वचन हने गए जो लोग। उनका बदला सर्व ले मैं काटूंगा रोग। वानर बचे ना एक अब सूर्य शद साथ। हरिजन के स्नेही सगे होंगे आज अनाथ। झंझा वायु प्रबल तर जो आंधी उत्पात। क्यों वह आया वेग से करने को परघात। कट कट जन गिरने लगे कायर दौड़े भाग। कितने भी रुजन भय से गए प्राण भी त्याग। रामचंद्र पर तर नर उसके शक्ति।
लक्ष्मण पास थे तन से कर प्रहार, रावण को रघुपति बलि देते गहरी मार। राघव ने निज बाण से रावण दिया खदेड़, उसके दल बल के व्यूह सप्तव दिए उधेड़। रथ पर रथ उसके तभी तोड़े करके चूर, अनुज जहां था वहां से किया दुष्ट को दूर। देख अनुज को पड़ रहा अचेत अति चुपचाप, उसका सिर ले गोद में राघव किया विलाप। बोले राघव अनुज दुलारे, पहले भी दुख थे तो भारे, इस पर विषम दशा यह तेरी, धैर्य तोड़ रही है मेरी। विजय समर मुझे नहीं भाता, जीना भी दूभर हुआ जाता, व्यर्थ काम हुए सब मेरे, देख अंग शिथिल पड़े तेरे। जो था वन में मेरा साथी, जिसने किया मुझको सनाती, सुख दुख में जो मेरा संगी, रहता बना सदा अंगांगी। आज पड़ा जब यह है ऐसे, मेरे सुख है दुखड़ों जैसे, ये दिन भाग्य ने दिखलाए, निष्फल सभी यत्न बनाए। वन में मेरा बन सहचारी, जो तू आया आज्ञाकारी, यमपुर को त्यों साथ तुम्हारे, मैं भी चलूंगा बंधु प्यारे। जग में जन मिलते सुखदाई, दुर्लभ मिलते तुझसे भाई। अनुज बिना धन संपत पीके, मुझे राज्य ना सूझे नीके। तुझ बिना यदि अवध में जाऊं, वहां सुमित्रा को क्या बताऊं। पूछेगी कौशल्या माता, कहां अनुज है तेरा भ्राता। भरत शत्रुघ्न दोनों प्यारे, कहे कहां है बंधु हमारे। किस मुख से बोलूंगा बानी, कष्ट करी कटु क्लेश कहानी। मैंने कर्म किए क्या ऐसे, जिनके फल मिलते इस जैसे। तत हुआ तू बंधु मेरा, मुझको विपदा ने है घेरा। मुझे छोड़ अनुज नहीं जाना, अपने को प्यारे अपनाना। उठो निहारो मुख को खोलो, एक बार तो मुझसे बोलो। पास खड़ा मैं तो हूँ रोता, दीन दुखी अति व्याकुल होता। एक बार राघव कह देना, पुनः मौन चाहे कर लेना। पहले जब मैं था घबराता, सिया विरह में पीड़ा पाता, तब तू था मुझको समझाता, क्यों ना आज धैर्य बंधाता। राघव का यों सुनकर रोना, जल ही ना मीनावत होना। विषज वर सुषेण जी बोले, वचन धैर्य तुला पर तोले। यह संताप तजो रघुराई, मरा नहीं है तेरा भाई। चिन्ह नहीं इस पर है कोई, मृत तनों पर होते जो ही। भीतर से लक्ष्मण है जीते, करो शोक से दिल मन रीते। सूक्ष्म सांस तो आ रहा है, हृदय गति भी दिखा रहा है। ये ऐसे है जो सोते, मूर्छा में ले गहरे गोते। उसने तब हनुमान निहारा, सोम सुनो यह वचन उचारा। गिरी महोदय दहनी छोटी, उस पर एक जगह है छोटी। विशल्य करनी औषधि गाई, सावर्ण्य करनी है बतलाई। संजीव करनी शुभ संधानी, चारों औषध वहां बखानी। बहुत वेग से नरवर जाओ,
पिसवाई, अति सूक्ष्म चूर्ण करवाई, लक्ष्मण को बूटी सुंघाई, चेतनता उसमें फिर आई, दूर हुई कुंवर की पीड़ा, दल में बड़ी हर्ष की क्रीड़ा, जय जय नाद सर्व दिश गाजे, आई बधाई बजे बाजे, रामचंद्र चांद सम्राजे, सैनिक तारक बीच विराजे, बोले मुख से रघुपति बोले हे अभिमानी।
बदल कर रच कर माया, भिक्षु ब्राह्मण रूप बनाया। वनितावन में देख अकेली, तूने हर कर रथ में ले ली। फिर भी है तू शूर कहता, कायर बन से नहीं ल जाता। आज सामने मेरे आया, घेरे देव तुझे है लाया। तुझे मृत्यु पथ हूँ दिखाता, यमपुरी को मैं हूँ पहुँचाता। तब आते खींचेंगे चीले, जब टूटेंगे बाण की कीले। गिद्ध नोच खाएंगे छाती, काग डार भी चूच लगाती। गीदड़ फोड़ेंगे तन तेरा, मृत्यु ने है तुझको घेरा। महाअस्त्र अगस्त का सौंपा, राघव ने वह विधि से अनुपा। हाथी रथ को भेदनकारी, शिला भीत को छेदनकारी। अचूक अमोघ घन घन नादी, हनन देता कर प्रतिवादी। दीप्ति रखता सूर्य जैसी, गति उसकी थी बिजली ऐसी। राघव ने तब खींच चढ़ाया, रावण हृदय लक्ष्य जमाया। चम चम करता जो वह छोड़ा, उसने जारी हृदय तोड़ा। रक्त लिप्त भूतल से होता, आया भय से शत्रु डबोता। राघव बाण कोश में आया, चुपचाप हुआ शांत समाया। भूचल से गिरे गिर जो ही, असुर गिरा भू पर तब त्यों ही। आसुर सेना सब तब हारी, भाग उठी भय की मैं मारी। वानर उनके पीछे दौड़े, करते भूमि पर उन चौड़े। राघव का संकेत ही पाते, शांत हुए तब चुप चुपाते। लौट पड़े जहाँ तहाँ से ही, टेढ़े हुए शस्त्र सबके ही। असुर घुसे लंका में रोते, हार मार से दुखित होते। रघुपति दल में जय जयकारे, जय सिया राम गूंजे नब तर छूते भारे। जय सिया राम देवगण कुसुम बरसाए, जय सिया राम देने बधाई ऋषि मुनि आए। जय सिया राम ते हर्ष में सैन्य समाजी, जय सिया राम वर्षा पर हो यथा वन राजी। जय सिया राम मुखिया फूले तन न समाते, जय सिया राम कमलों संविकसित अति भाते। जय सिया राम चमक रहे थे वानर ऐसे, जय सिया राम घन बिन तारा गण हो जैसे। जय सिया राम हर्षित कर्ष उन्होंने पाया, जय सिया राम उन पर आया रंग सवाया। जय सिया राम जहाँ देखो आनंद वहाँ, जय सिया राम मोद मनाते जाए जहाँ। जय सिया राम झंडे थे ऊँचे लहराते, जय सिया राम विजय हर्ष थे सर्व मनाते। जय सिया राम नाम महिमा। नाम में नामी यूं बसे, पुष्प में ज्यों सुवास। शब्दार्थ गुण गुणीवत कहे एक निवास। नाम देह नामी है देही, व्याप्य व्यापक माने वे ही। इससे ऋषि संत मुनि ज्ञानी, शब्द में इष्ट ध्याते ध्यानी। राम नाम पावन वे गाते, परम पुरुष है ध्येय बताते। सब शक्तिमय ईश्वर जो है, परम पुरुष परमात्मा सो है। आनंद कंद चित घन अविनाशी, राम नाम नामी सुख राशि। राम नाम से मिलता ऐसे, सुरसरी में शीतलता जैसे। आखर मधुर मनोहर दो, वरन विलोचन जन जिय जो। सुमेरत सुलभ सुखद सब काहू, लोक लाहू पर लोक निबाहू। रामुख से उचारते पाप बही सब जाए, फिर भीतर आवे नहीं माँ कपाट हो आए। राधुन मूलाधार से जैवी शक्ति जगाए, माँ दसवें द्वार तक तभी उसे पहुँचाए। इससे साधनशील सियाने, सहज योग भी इसको माने। राम नाम में वे रम जाते, नीरस सुर सुखों को बनाते। शब्द नाम कहे
पुरातन क्षीण हो जाते, रूप भिन्नता सदा दिखाते, शब्द एक रस रहे सदा ही, भिन्न भेद न पावे कदा ही, करता कल्पित रूपाकारा, देश काल से नाम अपारा, नामी नाम अनंत बताए, रूपाकार शांत है गाए, बड़ा रूप से नाम बखाना, सब गत समदिक काल में जाना, संत जनों ने नाम बढ़ाई, इससे अधिक रूप से गाई, समुझत सरिस नाम अरुणामी, प्रीति परस पर प्रभु अनुगामी, नाम रूप दुईशीस उपाधि, अकत अनादि सुसामझी साधि, को बड़ छोट कहत अपराधो, सुनि गुण वेद सुसमझ साधु, देखई रूप नाम आधीना, रूप ज्ञान नहीं नाम बिना, रूप विशेष नाम बिनु जाने, कर तल गत न परही पहचाने, सुमरिय नाम रूप बिन देखे, आवत हृदय स्नेह विशेषे, नाम रूप गति अकथ कहानी, समझत सुखद न परती बखानी, अगुन सगुन विच नाम सुसाखी, उभय प्रबोधक चतुर दुभाषी, राम नाम बन दीप धरो, जीह दे हरी द्वार, तुलसी भीतर बार हूँ, जो चाहसी उजियार, नाम जीह जप जाग ही जोगी, बिरति बिरंची प्रपंच वियोगी, ब्रह्म सुख ही अनुभव ही अनूपा, अकथ अनामय नाम न रूपा, जाना जह ही गूढ़ गति जेउ, नाम जी हजति जान ही देउ, साधक नाम जप ही लै लाए, मोहि सिद्ध अनिमादिक पाए, जप ही नाम जन आरत भारी, मिट ही कुसंकट हो ही सुखारी, राम भगत जग चारि प्रकारा, सुकृति चारे वो नग उदारा, जहूं चतुर कहूं नाम आधारा, ज्ञानी प्रभु विशेष प्यारा, चहूं जुग चहूं श्रुति नाम प्रभाओ, कलि विशेष नहीं आने उपाओ, सकल कामना हीन जे राम भगति रसलीन, नाम सुप्रेम पीयूष हृद तिन्हु किए मन मीन, अगुन सगुन दुई ब्रह्म स्वरूपा, अकथ अगाध अनादि अनूपा, मोरे मत बड़ नाम दूहुते, किए जे जुग निज बस भूते, एक उदारु गत देखिए एकु, पावक सम जुग ब्रह्म विवेकु, उभय अगम जुग सुगम नाम ते, कहु नाम बड़ ब्रह्म राम ते, व्यापक एक ब्रह्म अविनाशी, सत चेतन घन आनंद राशि, अस प्रभु हृदय अछत अभिकारी, सकल जीव जग दीन दुखारी, नाम निरूपन नाम जतन ते, सो प्रगटत जिमि मोल रतन ते, निर्गुण ते एहि भांति बड़ नाम प्रभाव अपार, कहूं नाम बड़ राम ते, निज विचार अनुसार, श्रद्धा प्रीति भावना राम में सुविश्वास, जप सिमरन आराधना कही भक्ति शुभ रास, संशय रहित विश्वास जो अनन्य निश्चय संग, निर्भर होना राम पर भक्ति पराभंग, सरल सत्य पथ समझिए मोक्ष धाम का एक, राम भक्ति निश्चय अचल अविचल नाम की टेक, जन सेवा सत्कर्म सब भक्ति धर्म कहलाए, पर हित परता सतत भी भक्ति में आ जाए,
ज्ञान कर्म बिन प्रीति न होते, जो सलिल बिन सरते न सोते, जो भक्ति बिन ज्ञान कमाई, कहीं कदापि न पड़े दिखाई। सुकर्म ज्ञान में प्रीति जो हो, भक्ति रूप ही जानो सो सो। इष्ट में प्रीति भक्ति कहाती, इष्ट ज्ञान से पाई जाती। ज्ञान सुकर्म भक्ति सुखदाई, तीनों एक जानिए भाई। ज्ञान कर्म समन्वय सोहे, भक्ति भाव में अति मन मोहे। ऐसे भक्ति है बड़ी ज्ञान कर्म से जान, जिसमें रहते एक हो सभी सुकर्म सुज्ञान। जे असी भक्ति जानी परिहर ही, केवल ज्ञान हेतु श्रम कर ही। ते जड़ काम धेनु ग्रह त्यागी, खोजत आको फिर पैलागी। सुन खगेश हरि भक्ति बिहाई, जे सुख चाही आने उपाई। ते सट महा सिंधु बिनु तरनी, पैरी पार चाही जड़ करनी। ज्ञान पंथ कृपान के धारा, परत खगेश होई नहीं बारा। जो निर्विघ्न पंथ निर्वहि, सो कैवल्य परम पद लहि। अति दुर्लभ कैवल्य परम पद, संत पुराण निगम आगम बद। राम भजत सोई मुक्ति गुसाई, अनिच्छित आवई बरियाई। जिमिथल बिनु जल रही न सकाई, कोटि भांति को करे उपाई। तथा मोच सुख सुन खगराई, रही न सकई हरि भक्ति बिहाई। अस बिचारे हरि भगत से आने, मुक्ति निरादर भक्ति लुभाने। भक्ति करत बिनु जतन प्रयासा, संस्कृति मूल अविद्या नासा। भोजन करई तृप्ति हित लागी, जिमिसो असन पचवे जठ रागी। अस हरि भक्ति सुगम सुखदाई, को अस मूढ़ न जाई सुहाई। सेवक सेवे भाव बिनु भवन तरई उर्गारी। भजहुं राम पद पंकज, अस सिद्धांत विचारी। राम भगति चिंता मणि सुंदर, बसई गरुड़ जाके उर अंतर। परम प्रकाश रूप दिन राती, नहीं कछु चाहिए दिया घृत वाती। मोह दरिद्र निकट नहीं आवा, लोभ बात नहीं ताही बुझावा। प्रबल अविद्या तम मिट जाई, हारे ही सकल सलभ समुदाई। खल काम आदि निकट नहीं जाही, बसई भगति जाके उर माही। करल सुधा सम अरिहित होही, तेहि मनि बिनु सुख पाव न कोई। व्यापहि मानस रोग न भारी, जिनके बस सब जीव दुखारी। राम भगति मनि उर बस जाके, दुख लव ले सन सपने हुताके। शिव अज सुख सन कादिक नारद, जे मुनि ब्रह्म विचार विसारद। सब कर मत खग नायक एहा, करई राम पद पंकज नेहा। श्रुति पुराण सब ग्रंथ कहाही, रघुपति भगति बिना सुख नाही। कमठ पीठ जामहि बरुबारा, बंध्या सुत बरु काहु ही मारा। फूल ही नभ बरु बहु विधि फूला, जीव न लह सुख हरि प्रतिकूला। त्रिषा जाई बरु मृग जल पाना, बरु जामहि सस शीस बिसाना। अंधकार बरु रव ही न सावे, राम विमुख न जीव सुख पावे। हिम्मते अनल प्रकट बरु होई, विमुख राम सुख पाव न कोई। बारी मथे घृत होई बरु, सिकता ते बरु तेल। बिनु हरि भजन न भवतने, यह सिद्धांत अपेल।
चिकिन हो ही सब जीव सम प्रेम सोई भक्तिवंत अति नीचो प्राणी मोहि प्राण प्रिय असि मम बानी राम कृपा कही सुख देनी ताप पाप पातक हर लेनी राम दया सब दोष न सावे देवे राम तभी जन पावे निज अनुभव अब कहूं खगेसा बिन हरि भजन न जाहि कलेसा राम कृपा बिन सुन खग राई जानी न जाई राम प्रभु दाई जाने बिनो ना होई परतीति बिनु परतीति हो ही नहीं प्रीति प्रीति बिना नहीं भक्ति दृढ़ाई जिमे खगपति जल कै चिकनाई बिनु गुरु हो ही की ज्ञान ज्ञान की हो ही विराग बिनु गावे ही वेद पुराण सुख की लई हरि भक्ति बिनु को विश्राम की पाव तात सहज संतोष बिनु चले की जल बिन नाव कोटि जतन पचि पचि मरे बिनु संतोष न काम न साही काम अछत सुख सपने हु नाही राम भजन बिनु मिटहि की कामा थल विहीन तरु कबहु की जामा बिनु विज्ञान की समता आवे को अवकाश की नभ बिनु पावे श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई बिनु महि गंध की पावे कोई बिनु तप तेज की कर बेस्तारा जल बिनु रस की होई संसारा शील की मिल बिनु बुध सेवकाई जिम बिनु तेज न रूप गुसाई निज सुख बिनु मन होई कि धीरा परस की होई विहीन समीरा कवनी सिद्धि की बिनु विश्वासा बिनु हरि भजन न भव भय नासा बिनु विश्वास भक्ति नहीं ते बिन द्रवई न राम राम कृपा बिन सपने हो जीवन ले विश्राम निर्वासित निज देश से पारावण अपमान भीत विभीषण आ गया शरण राम को मान शंकित मन कपिराज आ बोला हे रघुराज असुर अनुज आपको मिलना चाहे आज शरण त्राण है याचता होकर बहुत विनीत आसुर माया से कहीं काम न हो विपरीत बंदी बनाकर अब उसे रखे हो सावधान देव यदि आदेश दो होवे वही निदान सुन सब वचन सुग्रीव के बोले दीन दयाल नीति हितयुत वाक्य हैं तेरे वंजन पाल पर शरणागति जो जन चाहे तेरा हूँ सविश्वास दिलाए मम प्रण है उसे अपनाना शरण मिले निर्भय बनाना शरणागत कहूँ जेत जही निज अनहित अनुमानी ते नर पावर पाप में तिनहि बिलोकत हानि कोटि विप्र बदला गही जाहु आए शरण तजहु नहीं ताहु सन्मुख हो ही जीव मोहि जब ही जन्म कोटि अघना सही तब ही पाप बंद कर सहज स्वभाव भजन मोड़ते ही भाव नकाऊ जो पै दुष्ट हृदय सोई होई मोरे सन्मुख आव की सोई निर्मल मन जन सो मोहि पावा मोहि कपट छल चित्र न भावा भेद लेन पठवा दस सीसा तब हूँ न कछु भय हानि कपीसा जो सभीत आवा सरनाई रखऊ ताही प्राण की नाई घनिष्ठ संबंध ईष्ट से जोड़े जीवन जाए तो भी न तोड़े प्राणपण से शुभ प्रण पाले कोटि कष्ट पर टले न टाले सब नातों से ऊंचा नाता इष्ट देव का समझा जाता इस पर राम कथन है आया गुणी जनों ने यथा बताया मिला विभीषण राम को बोला दीन दयाल चरण शरण में लीजिए करिए मुझे निहाल आश्रित जन मुझे अब जानो दीन दुखी को अपना मानो मेरे अब तुम
सखा सुहृद परित्राता चरण पड़े को प्रभु ने उठा के सच्चे भाव से कंठ लगा के कुशल क्षेम सब पूछे ऐसे सगे सुबंधु पूछते जैसे अब पद देख कुशल रघुराया जो तुम के नहीं जाने जन दाया तब लगी कुशल न जीव कहूँ सपने हूँ मन विश्राम जब लगी भजत न राम कहूँ शोक धाम तज काम तब लगी हृदय बसत खल नाना लोभ मोह मच्छर मदमाना जब लगी उर न बसत रघुनाथा धरे चाप सायक कटी माता ममता तरुण तभी अंधियारी राग द्वेष उलोक सुखकारी तब लगी बसती जीव मन माही जब लगी प्रभु प्रताप रवि नाही अब मैं कुशल मिटे भय भारे देखी राम पद कमल तुम्हारे तुम कृपाल जा पर अनुकूला ताहि न व्याप त्रिविध भव सूला मैं निसिचर अति अधम सुभाव शुभ आचरण की न नहीं गाऊ जासु रूप मुनि ध्यान न आवा तेहि प्रभु हर शि हृदय मोहि लावा अहो भाग्य मम अमित अति राम कृपा सुख पुंज देखो नैन बिरंज शिव से जुगल पद कंज सुनहु सखा निज कहु सुभाव जानब सुंडि शंभु गिरि जाऊ जो नर हो ही चराचर द्रोही आवे सभय शरण तकि मोहि तज मद मोह कपट छल नाना करूं सत्य तेहि साधु समाना जननी जनक बंधु सुत दारा तन धन भवन सुहृद परिवार सब के ममता ताग बटोरी मम पद मन ही बांधि बरि डोरी समदर्शी इच्छा कछु नाही हर्ष शोक भय नहीं मन माही अस सज्जन मम उर बस कैसे लोभी हृदय बसई धनु जैसे तुम सारी के संत प्रिय मोरे धरम देह नहीं आन निहोरे सुन लंकेश सकल गुण तोरे आते तुम अतिशय प्रिय मोरे जो जन होवे लंपट द्रोही बुरे विवादी वैरी विमोही कलह अकारण करते जोही दुराग्रहे दुर्मानी सोही मदमट कुशट कुपट घमंडी गंभी चल जन बहु पाखंडी अन अधिकारी कुव्यसनी जाने बने व्यर्थ उन्हें समझाने सागर सम्मुख धनुष उठा के रघुपति बोले शक्ति दिखा के लक्ष्मण बाण सरासन आनो सोशो बारी धी बिसिक कृसानु सठ सन विनय कुटिल सन प्रीति सहज कृष्ण सन सुंदर नीति ममतारत सन ज्ञान कहानी अति लोभी सन विरति बखानी क्रोध सम काम ही हरि कथा ऊसर बीज बहे फल जथा पक्षपात से रहित जो राग द्वेष से दूर वर्जित वैर विरोध जो कहे संत गुण पूर समझो सज्जन संत शुचि जिनमें जनहित प्यार सत्य मृदु प्रिय सुवचन बोले पर हित प्यार सौम्य रूप शांति सदन शुभ घर सब सुखकार दीनहीन के दुख हरे कर सेवा उपकार ऐसे संत मिले ना जब ही कलह कपट छल बढ़ते तब ही दंभ द्वेष की फैले माया कुकरम पाप अधर्म की काया जो कुछ शुभ सुकृत है जन में संत देन सब समझो मन में धर्म कर्म हित मेल भलाई संत समागम ने फैलाई लक्षण संत के जानो ऐसे रघुपति कहे भरत को जैसे संतन के लक्षण सुन भ्राता अगणित श्रुति पुराण विख्याता संत असंत ही कह असि करनी जिमे कुठार चंदन आचरनी काटे परस मलय सुन भाई निज गुण दे सुगंध बसाई ताते सुर सीसन चढ़त जग बल्लभ श्रीखंड अनलता ही पीटत गनही पर सुबदन यह दंड विषय अलंपट से
गुना कर पर दुख दुख सुख सुख देखे पर सम अभूत रिप विमद विरागी लोभा मर्ष हर्ष भय त्यागी कोमल चित दीनन पर दाया मन वच क्रम मम भक्ति अमाया सब ही मान प्रद आपु अमानी भरत प्राण सम मम ते प्राणी विगत काम मम नाम परायन शांति विरति विनति मुदितायन शीतलता सरलता मैत्री द्विज पद प्रीति धर्म जन्यत्री ए सब लक्षण बसहि जासुर जाने तात संत संतत पुर संदम नियम नीति नहीं डोलही परुष वचन कबहु नहीं बोलही निंदा स्तुति उभय सम ममता मम पद कंज ते सज्जन मम प्राण प्रिय गुण मंदिर सुख पुंज धर्महीन जन तार्किक कोरे बहु विकंडे कृत धन्य ठोरे जाए जहां फूट फैलाए अत्याचार अनाचार बढ़ाए अतिशत विष घट मधुमुख वाले बाहर सुंदर भीतर काले तथा कथित असंत पहचाने जाते रघुपति यथा बखाने सुनहु असंतन कीर स्वभाव भूलहु संगति करै न काउ कलन हृदय अति ताप विशेषी जनहि सदा पर संपत्ति देखी जह कहु निंदा सुनहि पराई हर्षहि मनहु परिनिधि पाई काम क्रोध मद लोभ परायन निर्दय कपटी कुटिल मलायन बैरु अकारण सब काहु सो जो कर हित अनहित ताहु सो झूठै लेना झूठै देना झूठै भोजन झूठ चबेना बोलहि मधुर बचन जिमि मोरा खाई महा अहि हृदय कठोरा पर द्रोही पर दार रत पर धन पर अपवाद ते नर पावर पाप में देह धरे मन जान काहू की जो सुनहि बढ़ाई श्वास ले जन जोड़ी आई जब काहू कह दे कही विपति सुखी भाई मानहु जग नृपति स्वार्थ रत परिवार विरोधी लंपट काम लोभ अति क्रोधी मातु पिता गुरु विप्र न मानहिं आप गए अरुखालहि आनहि करहि मोह बस द्रोह परावा संत संग हरि कथा न भावा अब गुण सिंधु मंद मति कामी वेद विदूषक पर धन स्वामी विप्र द्रोह पर द्रोह विशेषा दंभ कपट जिय धरे सुवेशा ऐसे अधम मनुज खल कृत युग त्रेता नाही द्वापर कछुक बृंद बहु हो है कल युग माही देश भक्त निज जाति हित देह भी दे दे दान जनपद के जन हो तथा करे ग्रंथ सब गान अधिक सुमेल संगठन हो सेवा पर उपकार न्याय नीति पालन करे सत्य धर्म आचार ऐसे प्रजा वर्ग को राघव देव दयाल कहते हित सत्य सुवचन करते बहुत निहाल एक बार रघुनाथ बुलाए गुरु द्विजपुर वासी सब आए बैठे गुरु मुनि अरुद्विज सज्जन बोले वचन भगत भव भंजन सुनहु सकल पुर जन मम बानी कहूं न कछु ममता उर आनी नहीं अनीति नहीं कछु प्रभुताई सुनहु करहु जो तुमहि सोहाई सोई सेवक प्रियतम मम सोई मम अनुशासन माने जोई जो अनीति कछु भाषो भाई तो मोहि बर जौ भय बिसराई बड़े भाग मानुष तनु पावा सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा साधन धाम मोच कर द्वारा पाई न जेई पर लोक समारा सो परत्र दुख पावई सिर धुन धुन पचताई काल ही कर्म ही ईश्वर ही मिथ्या दोष लगाई एही तन कर फल विषय न भाई स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई नर तन पाई विषय मन देही पलटी सुधाते षट विष लेही ताहि कबहु भल कहे न कोई गुंजा ग्रही परस मन कोई
माया कर प्रेरा काल कर्म स्वभाव गुण घेरा कबहु करी करुणा नर देही देत ईस बिनु हेत स्नेही नर्तन भव पारिति कहु बेरो सन्मुख मरुत अनुग्रह मेरो करन धार सतगुरु दृढ़ नावा दुर्लभ साज सुलभ करि पावा जो न तरे भव सागर नर समाज अस पाए सो कृत निंदक मंद मति आत्महन गति जाए जो पर लोक इहां सुख चहु सुनि मम बचन हृदय दृढ़ कहु सुलभ सुखद मारक यह भाई भक्ति मोरी पुराण श्रुति गाई ज्ञान अगम प्रत्युह अनेका साधन कठिन नमन के टेका करत कष्ट भव पावई को भक्ति ही न मोहि प्रिय नहीं सो भक्ति सुतंत्र सकल सुख खानी बिनु सत्संग न पावही प्राणी पुण्य पुंज बिन मिलही न संता सत्संगति संस्कृति कर अंता कहूँ भक्ति पथ कवन प्रयासा जोग नमक जप तप उपवासा सरल स्वभाव न मन कुटिलाई जथा लाभ संतोष सदाई मोर दास का होइ नर आसा करहु तो कहहु कहा विश्वासा बहुत कहूँ का कथा बढ़ाई यही आचरण बस्य में भाई बैर न बिग्रह आसन त्रासा सुख में ताहि सदा सब आसा अनारंभ अनिकेत अमानी अनग आरोप दक्ष विज्ञानी प्रीति सदा सज्जन संसर्गा तृण सम विषय स्वर्ग अपवर्गा भगति पच हठि नहीं सटताई दुष्ट तर्क सब दूर बढ़ाई मम गुण ग्राम नाम रत गत ममता मदमो ताकर सुख सोई जानई पर आनंद संदो सुनत सुधा सम वचन राम के गहे सबनी पद कृपा धाम के सुनत सुधा सम वचन राम के गहे सबनी सब कृपा धाम के परिशिष्ट सुविशिष्ट है पर करणों का सार संत कवि की रचना से संग्रह सहित विचार जय जय राम मननशील जन के लिए है उपयोग शुरू जी जीवन में ज्योति दे भर कर भाव अनूप मननशील जन के लिए है उपयोग शुरू जी जीवन में ज्योति दे भर कर भाव अनूप जय राम सर्वशक्तिमान